हेलो फ्रेंड, मैं कांस्टेबल जी विकास पांडे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि रेलवे ग्रुप डी का जो लास्ट डेट है उसको एक्सटेंड करके 9 मार्च कर दिया गया है। तो आप लोगों के पास अभी भी मौका है, जिसने फॉर्म फिलअप नहीं किया है वो कृपया फॉर्म फिलअप कर ले, ताकि अपनी फ्यूचर को बेहतर से बेहतर बना सके और एक जॉब पा सके। गवर्नमेंट जॉब आज के ज़माने में मिलना मुश्किल है, क्योंकि कंपटीशन बहुत हाई हो रहा है। तो जिसने भी अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किया है वो प्लीज़ फॉर्म फिलअप कर ले। 9 मार्च तक लास्ट डेट बढ़ा दिया गया है। थैंक यू, धन्यवाद। ऐसे ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सभी प्रकार के अपडेट देता रहूँगा और फौज से रिलेटेड भी आपको अपडेट देता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।